सब्सक्राइब कीजिए इंडिया टेक चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है इंडिया टेक के एक और वीडियो। दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने लैपटॉप की रैम को कैसे चेंज कर सकते हैं। तो अगर आपका लैपटॉप कभी स्लो हो जाता है या आपको लगता है कि आपके लैपटॉप में थोड़े हैवी सॉफ्टवेयर है, तो आप एक रैम खरीद के ला सकते हैं या फिर अमेजोन से ऑर्डर भी कर सकते हैं और उसके बाद खुद ही उसको अपने लैपटॉप में लगा सकते हैं। तो मेरे पास ये दो लैपटॉप्स हैं, एक मेरे पास लेनोवो का लैपटॉप है, एक सैमसंग का लैपटॉप है और आज मैं इन्हीं दोनों लैपटॉप में आपको रैम चेंज करके दिखाऊंगा। तो अभी जो इनमें है वो 2 GB की रैम है और हम इसमें 4 GB की एक्सटर्नल रैम लगाने वाले हैं। तो इसके लिए आपको किसी थर्ड पार्टी को बुलाने की जरूरत नहीं है और आप ये नॉर्मली घर पे भी कर सकते हैं। तो देखिए ये रैम कुछ इस तरह की होती है, अगर मैं आपको ये दिख रही है तो ये कुछ इस तरह की रैम होती है और ये 4 GB की रैम है DDR3। तो आपको ये पता होना चाहिए कि आपके लैपटॉप में DDR3 रैम लगेगी या DDR4। वैसे 80% लैपटॉप में अभी तो DDR3 ही चल रही है, DDR4 वाले लैपटॉप आने शुरू हो चुके हैं लेकिन अभी वो बहुत ज्यादा कॉमन नहीं है और थोड़े महंगे भी है। तो मेरे पास ये DDR3 रैम है जो कि 4 GB की और इसी को मैं आज अपने लैपटॉप में लगाऊंगा। तो देखिए अभी हमारे जो लेनोवो का लैपटॉप है पहले हम उसमें ट्राई कर लेते हैं। तो देखिए ये मेरा एक लेनोवो का लैपटॉप है और इसमें जो अभी करंट रैम है वो सिर्फ 2 GB की। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं अभी इसमें 2 GB की रैम है और ये मैं 4 GB की रैम इसमें लगाने वाला हूँ। तो चलिए देखते हैं इसको कैसे लगाना है। तो इसका पहला स्टेप तो यही है कि सबसे पहले आप अपने लैपटॉप को ऑफ कर लें। तो शटडाउन होना बहुत जरूरी है और आप इसको किसी चार्जिंग या उसमें ना लगाएं और सिंपली इसको शट डाउन कर लें। तो अभी ये शट डाउन हो जाएगा और फिर हम इसके बाद इसको इस रैम के साथ कनेक्ट करने वाले हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं इस लैपटॉप के पीछे, तो यहाँ पे देखिए हर लैपटॉप में इसी तरह सेक्शन होता है। एक सेक्शन ये अलग से होता है, जैसे कि एक पेज ये है, इसमें एक ये 2 है और एक ये अंदर वाला सेक्शन होता है। देखिए जो आपको दिख रहा है अलग से, तो बेसिकली यही वाला सेक्शन होता है जिसमें हम रैम या हार्ड डिस्क वगैरह को लगा सकते हैं। आपको इन पेज को खोलने की जरूरत नहीं है, हम सिर्फ ये वाले पेज खोलेंगे। तो ये इस सेक्शन में 3 पेज हैं, 1 2 3 और इनको खोलने के लिए आप मार्केट से ऐसा एक टूल बॉक्स ला सकते हैं। ये आपको लगभग 150 रुपए के आसपास मिल जाएगा। तो ये देखिए ये मेरा पेचकस है जिसमें ये टूल बॉक्स लगा हुआ है और अब मैं इससे इसको खोलने वाला हूं। और ये देखिए मैंने ये इसको खोल लिया है और यहाँ पे इसमें एक सेक्शन है, मैं इसको ऐसे धक्का दूंगा और ये पूरा का पूरा लैपटॉप का खुल जाएगा। अब आप देख सकते हैं कि इसमें ये एक पहले से रैम लगी हुई है जो कि 2 GB की ऑलरेडी रैम है और मैं इस वाले सेक्शन में अपनी दूसरी रैम लगाने वाला हूँ। तो चलिए देखते हैं कैसे लगाना है इसको। तो आप देखेंगे रैम में एक यहाँ पे एक ये कट लगा हुआ है, हम इसी कट की हेल्प से लगाने वाले हैं। और अगर आप लैपटॉप में भी देखेंगे तो यहाँ पे भी एक सेक्शन बना हुआ है और आप इसी में अपने इसको रैम को लगाने वाले हैं। तो चलिए ये देखिए मैं इसको जैसे पुराने वीडियो गेम्स में कैसेट लगाते थे, मैंने इसको ऐसे यहाँ पे फिट किया और मैंने इसको दबा दिया। तो दबाते ही एक आवाज आएगी और इससे हमें पता चलेगा कि लग चुकी है। और देखिए ये दो पिन है, मैं इसको दोबारा करूंगा। देखिए यहाँ पे एक पिन है और यहाँ पे एक पिन है, मैं इसको दोबारा अगर हटाता हूँ दोनों तरफ से तो ये रैम में से निकल जाएगी। देखिए सिंपल है। अब मैं दोबारा देखिए यहाँ पे ऐसे पकड़ो इसको, आप ऐसे लगा दीजिए और ये रैम आपकी लग गई। तो चलिए मैं आपको इसको स्टार्ट करके दिखा देता हूँ कि अभी कितनी रैम शो कर रहा है। तो आप इसको दबाइए। तो दोस्तों आप ये माई कंप्यूटर पे जाइए और यहाँ पे राइट क्लिक करिए और प्रॉपर्टीज में जाइए। तो जैसा कि आप देख सकते हैं अभी जो रैम है वो 6 GB दिखा रहा है। तो अभी पहले इसमें 2 GB थी, हमने 4 GB और डाल दी तो अभी 6 GB हो गई है। तो इसी तरीके से आप अपने लेनोवो के लैपटॉप में रैम को चेंज कर सकते हैं। तो अब मैं आपको बताऊंगा कि यही काम सैमसंग के लैपटॉप में कैसे करना है। तो दोस्तों ऐसे ही देखिए सैमसंग के भी लैपटॉप में ये एक अलग सेक्शन बना हुआ है जिसमें हम रैम लगा सकते हैं, बाकी ये पूरे लैपटॉप का सेक्शन है। तो आपको सिर्फ इस सेक्शन का पेज खोलना है जो कि यहाँ पे है। चलिए मैं इसको खोलता हूँ और देखते हैं। तो ये देखिए ये खुल गया है और यहाँ पे इसमें एक टैग दिया हुआ है, आप इसको खोल सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे इसमें एक रैम लगी हुई है ऑलरेडी और हम यहाँ पे ही दूसरी रैम लगाने वाले हैं। तो ये वाला सेक्शन आपको ऊपर रहने वाला है। देखिए यहाँ पे एक सिंबल है जो थोड़ा कटा हुआ है और सेम सिंबल यहाँ पे है जो थोड़ा कटा हुआ है। तो चलिए अब हम इसको इसमें लगाते हैं और ये थोड़ा सा इसको ऐसे दबाइए अच्छे से और ये बटन दबा दीजिए और ये हो जाएगा। अब निकालना चाहते हैं तो वही साइड से इसको दबा के निकाल लीजिए, निकल जाएगी।
फिर लगाना चाहते हैं तो देखिए इसको थोड़ा सा अंदर कीजिए और ये बटन दबा दीजिए और इस तरीके से लग जाएगी। तो चलिए अब इसको ओपन करके देखते हैं कि ये ठीक से इसको रीड कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो दोस्तों ये हमारे सैमसंग का लैपटॉप है, वो स्टार्ट हो चुका है। मैं दोबारा से माई कंप्यूटर पर जाऊंगा और राइट क्लिक प्रॉपर्टीज। तो देखिए यहाँ पे 6 GB रैम शो कर रहा है, तो इसका मतलब हमने अपनी रैम को ठीक से इसमें लगा लिया है। तो दोस्तों यही था, लेकिन मैं आपको बताना चाहूंगा कि कभी भी आपको अपने लैपटॉप में रैम लगानी हो तो आप इसको खुद ही लगाइए, आपको किसी को पैसे देने की जरूरत नहीं है इसके लिए। और रैम को एक्सपेंड करना एक इजी सॉल्यूशन है अगर आपके लैपटॉप में काफी हैवी सॉफ्टवेयर है तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं और देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।